तो ये वाली वीडियो देख के आप लोग सब समझ ही गए कि वीडियो किस बारे में है। तो आज हम सब दोस्त लोग मिलके चिकन पार्टी करने वाले हैं। सो भाई लोग, हम लोगों को चिकन तंदूरी बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होगा एक सिगड़ी, जो किसी के भी पास मिल सकती है। फिर हम लोगों को चाहिए होगा एक सलिया, और फिर हम लोगों को चाहिए होगा मसाले, और सबसे मेन बात हम लोगों को चाहिए होगा चिकन। तो दूसरी बात ये है कि अगर आप लोगों को धारावी में कोई भी खाली घर चाहिए हो तो आप ढूंढ कर ठक हार कर वापिस घर लौट जाओगे, लेकिन आपको घर नहीं मिलेगा। तो लकीली हमारी किस्मत से इन भाई के पास एक खाली घर है जिसमें हम लोग पार्टी मनाएंगे। तो चलो चलते। तो सारी चीजें खरीदने के बाद हम गए हसनैन भाई के घर पे, क्योंकि हमें मसाला लगाने नहीं आता है। इसको क्या बोलते थे? इसको क्या बोलते? क्या है क्या ये? लेकिन इसको क्या बोलते हैं? कुछ तो बोलते हैं ना इसको क्या बोलते हैं? धनुष। धनुष ना? सलिया। क्या सलिया? तो फूक मार नीचे से भी, तब भी जलेगा वो। घर जला देंगे नीचे था हवा मारना। तो चिकन लेने के बाद हम पहुंचे उस घर में जिस घर में हम सब पार्टी करने वाले थे। हम वहां पहुंचने के बाद हमने सिगड़ी उठाया और उसमें कोयला डाला और फिर आग लगाना शुरू किया। कोयला है कि जलने का नाम ही नहीं ले रहा था, जैसे कि आप सब देख सकते हो। आग जल रही है। जिन्हें आग जल रही है? नहीं। ये देखो, इनका मास्क लेकर आया, कुछ तो फायदा हुआ है। क्या कर रहे थे? बता के तो क्या कम देगा, जलाने का क्या? और फिर बड़ी मशक्कत के बाद, बड़ी ही मेहनत के बाद हमने कोयले को जला लिया और फिर हमने उसमें गोश्त को भुनना शुरू किया। मारना पड़ेगा क्या? ये ले कैमरा पकड़ना जी। ले तो मारो हवा। उड़ेगा उड़ेगा, उसके लिए बोल रहा हूँ। तो उधर रख लेना उसको, उधर चले जाना। कचरा आ जाएगा तो फिर मतलब नहीं देगा। हाँ वही कचरा आएगा। हड्डी के साथ डाला है क्या वो? बोनलेस लेना मसाला। तीन डाला। इसको बंद कर, हटा उसको इधर ला। इसमें मत ला। एक मिनट रुक एक मिनट, कचरा उड़ेगा।
हसन एक काम कर दे, छोड़ दो उसको, अपने आप पकते रहेगा। छोड़ दे बेटा भाई मत कर, मत मार, कचरा आ जाएगा भाई, मत नहीं करना। जल्दी जलेगा भाई वो। इसके बाद थोड़ा कोयला डालना है खाली। कोयले के ऊपर ही अब था गोश्त रेडी, बन चुका था, एकदम तैयार था, खाने के लिए रेडी थे हम। और उतने में 2 लोग गायब। अब वो 2 लोग कहाँ गए ये मुझे तो नहीं पता था। हम खाना स्टार्ट कर दिए उन लोगों के आने से पहले। तो अब बस चिकन सब खा के फिर सब ख़त्म हो गया। तो अभी बस वीडियो यहीं पे एंड करता हूँ, ख़त्म।